Audio Jungle. हाँ जी दोस्तों, स्वागत है तुहाडा मेरी अगली वीडियो विच। तो अज की वीडियो विच आपां देखांगे कि कई ड्राइवरों नूं प्रॉब्लम आउंदी है, जिवें जिहड़ा आ साइन हुंदा सीट बेल्ट वाला, जिहड़ा सीट बेल्ट वाला साइन हुंदा, ये बेल्ट लाई तो भी जांदा नहीं, इत्थे ही रहिंदा। ते जदों ट्रक आपां चलाउणे आ तो उदों आवाज़ भी करदा वा, टू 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 वार्निंग साउंड, ते लाइट इत्थे ही रहिंदी आ। तो अज आपां देखांगे प्रॉब्लम किवें फिक्स करनी है। तो जदों आपां सीट बेल्ट ला भी दिंदे आ, सीट बेल्ट आपां लाती ते देखो इत्थे ही साइन, जे मैं थोड़ी जी होर पुश करदा थल्ले तो चलिया जांदा, नहीं साइन इत्थे ही रहिंदा वा। तो इहनूं फिक्स करन दे दो तरीके ने। पहला तरीका की है भी तुसीं कोई भी इदां दा पैनीट्रेटिंग फ्लूइड लाओ, कोई भी, तो इहदे विच स्प्रे कर देवो इत्थे थोड़ा थोड़ा, बहुता नहीं, तो स्प्रे कर दो। जब थल्ले तक चलिया गया स्प्रे पूरी, तो तुसीं बेल्ट लगाओ। तो उधर साइन देखो, बेल्ट लग गई तो साइन भी डिसअपीयर हो गया, लेकिन साइन भी चलिया गया बेल्ट लगन दे नाल। सही, बिल्कुल सही आ। ते इदां तुसीं प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो। हाँ जी, तो ये अपना पहला तरीका सीगा भी उहदे विच थोड़ा तुसीं पैनीट्रेटिंग फ्लूइड पाओ तो उन्हें सही हो जाना। तो दूसरा तरीका अपना यह है कि तुसीं बक्कल वाली साइड तुसीं आ सेंसर दी तार नूं फॉलो करते हुए प्लग तक चले जाना। तुसीं इहनूं डिसकनैक्ट करोगे, इहनूं उपर नूं चक के ते डिसकनैक्ट हो जाना। तो आ जिहड़ी पावर वाली साइड आ, बक्कल वाली साइड नहीं, इहनूं छड्ड देना। जिहड़ी दूसरी साइड आ, इहनूं तुसीं की करना, बाईपास कर देना। तुसीं इदां दी कोई तार बना लेनी आ दोने पासियों तो सैल के, ते तुसीं पेपर क्लिप भी यूज़ कर सकते हो, कोई भी तार नॉर्मल कुछ भी यूज़ कर सकते हो, बस जिहदे विच दी करंट पास होवे। तां तुसीं इस नूं इहदे विच लगा देना। इस तरह तुहानूं लगा के दिखाउणा मैं। इदां तुसीं तार नूं मोड़ के यू बना के दोने पासे पा देना। पावर वाली साइड इहनूं तुसीं टेप कर सकते हो भी तार निकले ना, चंगी तरह सिक्योर कर सकते हो। तो जदों तुसीं ये करता तो तुसीं देखोगे कि साइन गायब हो चुके हैं, ईवन कि तुहाडी बेल्ट भी नहीं लाई हुई, तो साइन गायब हो चुका। तो ये आपां बाईपास करता, इहदे नाल तुहानूं आवाज़ भी नहीं आऊगी, तो तुहानूं लाइट साइन भी नहीं आऊगा। जदों आपां देखो मैं इधर प्लग कड्डूंगा इधर हत्थ नाल, तो उधर लाइट वापस आ जाएगी। देखो, तो यह भी एक तरीका जिस नाल तुसीं ऑन रोड कर सकते हो। बस जी, धन्नवाद। इदां दीयां सौखियां रिपेयरां सीखण लई बस नाल बने रहो, चैनल नूं सबसक्राइब करो, बैल आइकन नप दिओ, जिहदे नाल तुहानूं नवीं इदां दीयां ईजी रिपेयर वालियां वीडियो तुहाडी स्क्रीन ते आ सकण। धन्नवाद जी। अगे भी पेज नूं मैंशन जरूर करना जी। थैंक यू सो मच।